डियन आई का टॉय जोन। और फिर गाइस यहाँ पर कुछ दिख भी नहीं रहा है, आपके सामने खटारा यहाँ पर आपको दिख भी नहीं रहा। यहाँ पर नजर डालो गाइस, ये हमारा न्यू ट्रक। और फिर हमने इसको बनाया है देवभूमि ट्रक। और फिर देखो आपको पता तो चल गया देवभूमि में बनाया है। और फिर देखो मैं नंबर भी आता है, आपके पास नंबर डिलीट हो जाए तो यहाँ से कॉल करके किसी को बुला सकते हो। तो पीछे देखो वड़वाड़ा का, और फिर ठाक देखो देवभूमि, और फिर देखो वड़वाड़ा। ये बहुत जिसका बना है ना, ये नहीं ना बहुत अच्छा बनाता है। मेरी एक चैनल है डियन टॉय जोन, उसमें जाना, फिर देखना मैं कैसे वीडियो उतारता हूँ। और फिर देख लो चारों बाजू देख लो, आपको देख के तो पता चल जाता है। और फिर देखो हमारे न्यू ट्रक भी है, तो इसको सपोर्ट कर देना। हमारे इसका टारगेट रखते 2 मिलियन, तो प्लीज मुझे ये सब्सक्राइब है। और फिर मुझे मेरे चैनल में